ओम जी, आइए इस वीडियो में जानेंगे जुकाम खांसी का देसी इलाज। एलर्जी से खांसी का इलाज क्या है, जुकाम के बाद खांसी कैसे ठीक करें, एलर्जी की सूखी खांसी का इलाज, डस्ट एलर्जी से खांसी का इलाज क्या है, आइए इस वीडियो में जानेंगे। यदि मेरा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं या पहली बार जुड़े हैं, ज़रूर एक बार सब्सक्राइब कर लीजिए, नोटिफिकेशन बेल को भी क्लिक करें। इसी तरह हर वीडियो में प्रामाणिक चीज़ें जानकर आपको मिलेगी। अब आइए जानेंगे जुकाम के बाद खांसी होने पर कैसे ठीक करें। एक पान में अदरक के टुकड़े डालकर धीरे धीरे चबाते रहें और रस चूसें, खांसी ठीक हो जाएगी। परंतु ध्यान दें, पान में चूना, कथिया या सुपारी आदि कुछ भी ना लें। और भी अधिक जानकारी के लिए मेरी दूसरी वीडियो देख लें, डिस्क्रिप्शन के नीचे लिंक दिया गया है। वीडियो कैसे लगी और भी यदि कोई जानकारी चाहिए कमेंट बॉक्स में जाके लिखें। फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ। सभी को ओम नमस्कार, प्रणाम।